भाईजान की हाल है ठीक हो मैं करता हूँ किसी भी ठीक ठाक का सोच भी ठीक ठाक आज दैट जैसे प्लान कर करूँगा बाहर है आज असली ना आलू ते चिकन का सालन बनाऊंगा ते किस तरीके ना बनता है केड़ी केड़ी होशियार बनती है आज त्रै तो दस प्याज लैन त्रै प्याज आधा किलो चिकन है सब तो पहले प्याज कट दें माशाल्लाह प्याज निकले हो गए आ गया टमाटर एक सा टमाटर ले माशाल्लाह टमाटर के डकरे हो गए साढ़े चेक करो ग्रैंड कर ली सारी सब मरे थे सात समय है ना मर्चा 7 मर्चा लेनी है माशाल्लाह मर्चा साड़ियाँ हो गई ग्रैंड उसके बाद आ गया थोम 8 गुलियाँ सा थोम देनी है अदरक माशाल्लाह मसाला साढ़े हो गए ग्रैंड माशाल्लाह साढ़े आ गए आलू उन्हें डबरे कर लेंगे ज़्यादा छोटा नहीं करना अलहमदुलिल्लाह डबरे हो गए पानी सवेज रह के काले ना हो गए तो हूँ अग माशाल्लाह साड़ी बजती थी सब तो पहले चुनी जी ना पा लेना आध पा सके हो ले माशाल्लाह दो थोड़े गर्म हो गए हम प्याज पा लेते माशाल्लाह प्याज साढ़े पै गए थोड़ा नमक पा लेना प्याज जो ना हल्के सुनहरी होने देने ढक्कन दे सकते हैं दोबारा माशाल्लाह प्याज साढ़े को दो गन सोर इन है पकाया मसाले पा लेना टमाटर हो गया अदरक थोम सब मर्च टमाटर चंगी तरह सोड़ लेने मसाले दोबारा ढक्कन बंद कर दें अच्छा हल्दी पा लेना माशाल्लाह हल्दी आ गई थोड़ी लाल मिर्च पिठी आ गई असी अपने हिसाब नाल पाते पे आ गया साडा कौरमा मसाला थोड़ा नमक और पा लेते हैं
दोबारा ढक्कन बंद कर। माशाल्लाह मसाला साडा तैयार है। इहदे विच ही हम चिकन पा लेंगे। आ गया साडा चिकन। हला लेने चंगी तरह। दोबारा बंद कर दो। माशाल्लाह चिकन साडा छोड़ के बच्चे आप पा लेने आलू। आ गए आलू साडे। हम चंगी तरह सोर लेंगे। माशाल्लाह चेक करो। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह कलर चेक कर। वैसे पानी ला लेना। हाँ आ गया साढ़े पानी। माशाल्लाह पानी में चार छड़ा दोबारा ढक्कन उत्ते दे छड़ते हैं। तो आ गए साढ़े सब दाने लेने। बरीक बरीक काट लेना। दाने साढ़े तकलीफ है। अनाज सब मरच एक साबित ही पानी है लेकिन बिचू काट के काट ला काट ला लेना। माशाल्लाह अभी सब मरद में काट लाते हैं। पानी में तकलीफ है तो पानी में सब बना लेना। माशाल्लाह चेक करो वाले साड़ी किन्ने ना आंदा पैन। माशाल्लाह कुन्नी साड़ी तैयार है। वैसी है सब दाने मरच पा लेना सब। 2 मिनट ढक्कन ला देना उसमें। माशाल्लाह हड्डी साड़ी तैयार है। चेक करो कितनी ज़बरदस्त। चूल्हा तल्ला ला देना। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह चेक करो कितनी ज़बरदस्त है। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह चेक करो कितना ज़बरदस्त सालन बना। माशाल्लाह
अल्लाह पाक हम सलामत रखे, आबाद रखे। अल्लाह